Hello dear friends, Jai Hind and welcome back to this big lesson, big data, big insights. And in the last video we saw what is big data and what insights we can get. आगे देखना है हमको insights क्या-क्या इससे हमको मिलने वाले हैं. But फिलहाल हमको देखना है कि big data क्या होता है. We are learning this. Okay. Let's continue the lesson. We are on page number 36 and we are learning this paragraph, first paragraph itself. Let me give you an idea of how huge the idea data might be. He says, एक example देता हूं आपको समझ में आएगा कि data कितना बड़ा होता है, huge होता है. Big data can be petabytes or exabytes of data consisting of billions to trillions of records of millions of people, all from different sources. For example, web sales, customer contact center, social media, mobile data, and so on. So he gives an example. He says, big data can be petabytes. Petabytes ka matlab kya hota hai? Petabytes का मतलब होता है, meaning दिया हुआ है, units of information equal to 1,000 million. 1,000 million, 1 million मतलब कितना होता है? 1 million, 1 million मतलब 10 lakh, correct? 10 lakh में zero कितने होते हैं? 1 lakh में तो 5 zero होते हैं, फिर 10 lakh में कितने zero होते हैं? 10 लाख में 6 जीरो होंगे. ओके, अब 1 मिलियन का मतलब होता है 10 लाख. अब पेटाबाइट्स मतलब कितना होता है? पेटाबाइट्स का मतलब होता है 1 मिलियन मतलब 10 लाख इनटू 1000, मतलब ये हो गया अपना पेटाबाइट, राइट? तो पेटाबाइट्स का मतलब होता है 1000 मिलियंस, मतलब उसके ऊपर और 3 जीरो आएंगे, राइट? इट इज पेटाबाइट्स. तो हम सिर्फ बात कर रहे हैं टेराबाइट्स, टीबी में, लेकिन टीबी मतलब 1000 जीबी, राइट? तो ये जो इंफॉर्मेशन है दैट इज पेटाबाइट, ये कई गुना ज्यादा है. ओके, तो it is petabytes or exabytes. Exabytes तो उससे भी ज़्यादा आगे का है. Exabytes मतलब क्या होता है? Units of information equal to 1 quintillion. What is 1 quintillion? 1 quintillion मतलब million into million into million, मतलब 1 मिलियन में तकरीबन 6 जीरो होते हैं, राइट? तो उसका फिर से इनटू मिलियन मतलब कितना हो गया? मतलब वो तकरीबन 12 जीरो हो गए, राइट? और ये 12 जीरो हो गए तो मिलियन के आगे जब 12 जीरो, मतलब एक के ऊपर 12 जीरो आते, 12 जीरो आते, वी कॉल इट ट्रिलियन, राइट? तो ट्रिलियन को इनटू मिलियन जब हम करते हैं, ट्रिलियन इनटू मिलियन, मतलब ऑलरेडी 12 जीरो है, उसको फिर से अपने इनटू फिर से 6 जीरो किए तो 6 जीरो और बढ़ जाएंगे, मतलब एक के ऊपर 18 जीरो, एक के ऊपर 18 जीरो जब आते हैं तब इट इज कॉल्ड एज क्विंटिलियन. एंड व्हेन 1 क्विंटिलियन इज देयर, इसका मतलब होता है 1 टेराबाइट. ये टोटल उसका साइज होता है. ओके, तो 1 क्विंटिलियन मतलब होता है 1 एग्जाबाइट. 1 क्विंटिलियन, 1 एग्जाबाइट, दिस इज इट्स वैल्यू. तो एग्जाबाइट इतना सारा होता है, 1 क्विंटिलियन. तो और एग्जाबाइट्स ऑफ डेटा consisting of billions to trillions of records of millions of people. See, billions to trillions, itna data of millions of people, lakho logon ka,
all from different sources, alag alag jagah se collect kiya hua hai data. For example, web se collect kiya, matlab internet se collect kiya, sales, kya kahan kya kya sale ho raha hai wahan se collect kiya, customer contact center se, social media is full of information. You see, as I told you, Facebook pe daily 4 petabyte data upload hota hai. Matlab kisi ne photo dala, kisi ne uske upar like dala, kisi ne uske upar comment dala, comment pe recommend dala, right? Kisi ne gana dala, kisi ne kuch link dala. To ye sab information milke takriban around 4 petabytes data is uploaded daily on Facebook. So Facebook collects all data. That is why Facebook is free. क्यों? क्योंकि Facebook can sell this data. आप बोलेंगे ऐसा कैसा कर सकता है? ऐसा कर सकता है? क्योंकि you have given the permission. आपने तो permission दिया ना उसको? वो मैंने बोला था जाके I पे क्लिक करके चेक करो permissions क्या-क्या है उसको. तो आपने बोला है मेरे फोटो देख सकते हो तुम, मेरे वीडियोस देख सकते हो तुम, मेरे कॉन्टैक्ट्स देख सकते हो तुम, है ना, मेरी गैलरी, हाँ वो भी देख सकते हो तुम. क्योंकि गैलरी का फोटो फेसबुक पे अपलोड करना है तो गैलरी को एक्सेस देना ही पड़ेगा आपको. अच्छा, डायरेक्ट फोटो डाल के तुरंत फिर से वो डिनाई नहीं कर देते, हम कैंसिल नहीं करते, हम वैसे रखते उसको. तो फेसबुक घूमता रहता है आपके गैलरी में, तो आपके सारे फोटो गैलरी के फेसबुक को पता है. ओके, सो दिस इज द डेटा फेसबुक कलेक्ट्स. सोशल मीडिया, मोबाइल डेटा एंड सो ऑन, हर जगह से ये डेटा आपका जाके पहुंचता है, वो एक जगह पे जमा हो जाता है. तो फेसबुक क्या करता है पता है? आपका डेटा सेल करता है, आपका डेटा कंपनीज को बेचता है और पैसे कमाता है कि यहाँ यहाँ पे ये आदमी है, ये चीज सर्च कर रहा है और मैं तुमको बताऊंगा. फेसबुक बोलता है कि मैं तुमको बताऊंगा मेरे इस पे किसने क्या क्या सर्च किया, तो तुम मुझे पैसे दो. एंड यूज योर इन्फॉर्मेशन, सब जानकारी देता है आपको. ओके, ये नया बिजनेस है. द डेटा अवेलेबल टू इंडस्ट्रीज एंड कंपनीज इज इनॉर्मसली इंक्रीजिंग इन वॉल्यूम. सो इंडस्ट्रीज को भी सब इंफॉर्मेशन मालूम है, किसने कौन सी कंपनी शुरू की. मतलब आप अगर डालेंगे मैंने कपड़े का दुकान शुरू किया है, तो सारे कपड़े बेचने वाले आपको मैसेज करने लगेंगे, आप कंफ्यूज हो जाएंगे. अचानक से मैं इतना इंपॉर्टेंट कैसा हो गया? आप इंपॉर्टेंट नहीं हो गए, वो बिजनेस कर रहे, उनका बिजनेस कर रहे, है ना. गांव बसा नहीं तो मांगने वाले पहले आ जाते हैं, क्योंकि आपने सोशल मीडिया पे डाला ना फोटो इतना बड़ा. इसलिए वॉल्यूम, इंडस्ट्रीज एंड कंपनीज इनॉर्मसली इंक्रीजिंग इन वॉल्यूम, वेरिएशन, वेलोसिटी, वेरासिटी एंड वैल्यू. यस, इंफॉर्मेशन बढ़ता जा रहा है, वॉल्यूम में बढ़ता जा रहा है, वेरिएशन में बढ़ता जा रहा है. इट इज इंक्रीजिंग इन वेरिएशन, अलग अलग टाइप की इंफॉर्मेशन मिल रही है. इट इज ऑल्सो इन वेलोसिटी, इट्स क्वान्टिटी, वेरासिटी. वेरासिटी का मीनिंग बाजू में दिया हुआ है, आप चेक कर सकते हैं. एंड वैल्यू, उसकी कीमत भी बढ़ती जा रही. सच अ बिग डेटा इज इजी टू ऑब्टेन बट सो मैसिव दैट इट चैलेंजेस द करंट कंप्यूटिंग टेक्नोलॉजीज एंड हेंस बिग डेटा एनालिटिक्स इज यूज्ड टू गिव इनसाइट्स दैट वेयर प्रीवियसली इनकॉम्प्रिहेंसिबल. See, the current, he says that such a big data is easy to obtain. ये data सब easy है obtain करने के लिए, but so massive, it's so huge, इतना ज्यादा है, that it challenges the current computing technologies. इतना बड़ा डेटा है कि आजकल की जो कंप्यूटिंग टेक्नोलॉजी है, कंप्यूटिंग मतलब कैलकुलेटिंग टेक्नोलॉजी, मतलब इतना डेटा आएगा पता ही नहीं.
मतलब ऐसा हो गया कि एक बच्चा जिसको सिर्फ हजार तक की गिनती आती है उसके सामने अपने करोड़ों रुपए डाल दिए, तो हजार हजार के बंडल बना के रखे जाओ क्योंकि उसके आगे उसको आता ही नहीं है ना। तो वैसे ही आज की कंप्यूटिंग सिस्टम डेटा कैलकुलेशन के हिसाब से उस बच्चे की क्षमता के जितनी है, मतलब उस कंप्यूटिंग डेटा मतलब कंप्यूटिंग टेक्नोलॉजी को मालूम नहीं कि इतना डेटा आएगा, तो इसीलिए अचानक से इतना सारा डेटा आ गया तो कंप्यूटिंग टेक्नोलॉजी भी फेल हो गई उस इंफॉर्मेशन को कलेक्ट करने के लिए। और इसीलिए कभी कभी देखो बहुत सारे साइट्स क्रैश हो जाते हैं। एंड हेंस बिग डेटा एनालिटिक्स इज यूज्ड टू गिव इनसाइट्स दैट वर प्रीवियसली इनकॉम्प्रिहेंसिबल। सो बिग डेटा एनालिटिक्स इज यूज्ड टू गिव इनसाइट्स आइडियाज, ऐसे आइडियाज अब देने उसके अंदर मिल रहे हमको दैट वर प्रीवियसली इनकॉम्प्रिहेंसिबल, जो पहले हम समझ भी नहीं सकते थे कि ये बिजनेस अपॉर्चुनिटीज आगे आने वाले हैं। इनकॉम्प्रिहेंसिबल मतलब इट कुडंट बी अंडरस्टूड, पहले तो समझ में नहीं आता था कि ऐसा कुछ होगा, लेकिन आज ये सब इजीली अवेलेबल होता है, मतलब आज ये दिमाग में आ रहा है लोगों के कि ये नए नए बिजनेस के आइडियाज हैं। बिग डेटा एनालिटिक्स इज द कॉम्प्लेक्स प्रोसेस। सी बिग डेटा एनालिटिक्स मतलब एनालाइजिंग दैट, एनालिसिस इससे वो वर्ड आया है। बिग डेटा एनालिटिक्स इज द कॉम्प्लेक्स प्रोसेस ऑफ एग्जामिनिंग लार्ज एंड वैरिड डेटा सेट्स। तो ये क्या है, इट इज कॉम्प्लेक्स प्रोसेस, एक प्रोसेस है, एक क्रिया है ऑफ एग्जामिनिंग, एग्जामिनिंग मतलब स्टडिंग लार्ज एंड वेरीड डेटा सेट्स। ये सिस्टम है जो लार्ज बड़ा और वेरीड अलग अलग टाइप के डेटा सेट्स को एग्जामिन करता है और बिग डेटा टू अनकवर इंफॉर्मेशन, और इंफॉर्मेशन को अनकवर करने के लिए जो इंफॉर्मेशन छुपा हुआ है उसको ढूंढने के लिए डिस्कवर करने के लिए यूज किया जाता है। सच एज हिडन पैटर्न्स छुपे हुए पैटर्न्स, अननोन को रिलेशनशिप्स मतलब When somebody buys a mobile, तो उसका रिलेशनशिप अलग अलग बिजनेस के साथ कैसे लगाना, तो पहले पता नहीं था, अब वो उसमें से रिलेशनशिप लगा सकते हैं। मतलब एक मोबाइल परचेज करने वाले को कवर लगेगा, ये जैसे इजी रिलेशनशिप है उसके साथ साथ एक मोबाइल नया परचेज करने वाले को और क्या क्या लग सकता है। उसमें बोलते ना कि वन प्लस में बहुत अच्छा चलेगा ये चीज तुम परचेज करो, तो ये सब को रिलेशनशिप्स है। मार्केट ट्रेंड्स इसमें भी काम में आता है एंड कस्टमर प्रिफरेंसेस। सो व्हाट आर यू वॉचिंग, व्हाट आर यू सर्चिंग, ऑल दिस थिंग्स दिस इज सीन देयर। तो ये नई नई चीजें इंफॉर्मेशन अनकवर हो रही है। विद सच अ ह्यूज डेटा अवेलेबल विद द इंडस्ट्रीज दे कैन हैव इन्यूमरेबल एडवांटेजेस। So industries have such a large number of things, itna sal data available hai, so they have innumerable ka matlab hota hai which cannot be counted in numbers, aap count nahi kar sakte, advantages bahut sare advantages unko, bahut sare fayde unko hai because they know what people want, market ko kya kya chahiye unko pata hota hai। Hence, all the industries are trying to reap the maximum benefit from it. So, all the industries, sab, phir garment industry ho, mobile industries ho, uske baad shoes banane wale industries ho, ya badi badi industries, all industries are taking the utmost benefit of this. Many industries have advanced by miles from their competitors. So because of the use of this data, so they have advanced by miles. Means by miles मतलब in large number, बहुत ज़्यादा आगे बढ़ गई है उनके competitors से। मतलब on one side when some people are not using the information, other side the people are using the information, जो use कर रहे हैं
वो कंपनीज जो यूज नहीं कर रहे उनसे माइल्स आगे निकल गई है पैसे कमाने में. इट्स नॉट द अमाउंट ऑफ डेटा दैट इज इंपॉर्टेंट, बट व्हाट द ऑर्गेनाइजेशन डू विद द डेटा इज व्हाट मैटर्स. सो इट डजंट मैटर इफ यू हैव डेटा, आपके पास इंफॉर्मेशन है, आपके पास डेटा है, इसका कोई मतलब नहीं है. मतलब किस चीज का है? आप उस डेटा के साथ करते क्या है? What do you do with that data? It is very, very, very important. And that's how a business can grow. Now the writer tells us about uses of big data. Uses क्या क्या हम कर सकते हैं? Location tracking. So data का इस्तेमाल location tracking के लिए हम कर सकते हैं. How? लोकेशन ट्रैकिंग के लिए कैसे कर सकते हैं? देखो, बिग डेटा हैज बीन यूजफुल इन आइडेंटिफाइंग एंड ट्रैकिंग द एग्जैक्ट लोकेशन ऑफ अ प्लेस. एकाद जगह का एग्जैक्ट लोकेशन, वो जगह कहां पे है, ये ट्रैक करने के लिए बिग डेटा यूज किया जा सकता है. योर जीपीएस एंड गूगल मैप्स, योर जीपीएस सिस्टम, ओके, आपका ज्योग्राफिकल पोजीशन कहां पे है ये ऑन रहता है मोस्ट ऑफ द टाइम हमेशा. ओके, एंड गूगल मैप्स मेक यूज ऑफ बिग डेटा. तो वो जीपीएस और गूगल मैप्स बिग डेटा का यूज करता है, उस इंफॉर्मेशन का यूज करता है, क्योंकि उससे मालूम पड़ता है कि यहां यहां पे ये चीज है. विथ ज्योग्राफिक पोजिशनिंग एंड रेडियो फ्रिक्वेंसी आइडेंटिफिकेशन सेंसर्स, ज्योग्राफिक पोजिशनिंग, ज्योग्राफिकल पोजिशन के ऊपर से, एंड रेडियो फ्रिक्वेंसी आइडेंटिफिकेशन सेंसर्स, रेडियो आवाज फ्रिक्वेंसी, उनकी फ्रिक्वेंसी क्या है, ओके, आइडेंटिफिकेशन, उसके ऊपर से मालूम पड़ता है कि आवाज कहां से आ रही, कौन सी आवाज है, उसके सेंसर्स लगे होते हैं. We get the real time data about traffic. तो इन सब चीजों से हमको इंफॉर्मेशन मिलती है, वहां पे क्या लगा है, ज्योग्राफिकल पोजिशन, जीपीएस और रेडियो फ्रिक्वेंसी आइडेंटिफिकेशन सेंसर्स, उसके ऊपर से पता चलता है. We get the real time data about traffic. ट्रैफिक के बारे में इंफॉर्मेशन मिलती है कि कौन से एरिया में कितना ट्रैफिक है. You must have seen कि आप जब किसी सिटी में जाते हैं तो वहां पे आपको कहीं कहीं जगह पर ऑरेंज लाइन दिखता है, ये रोड ऑरेंज में दिखता है, कहीं पे रेड में दिखता है, रोड ब्लॉक हो गया, वहां पे फुल ट्रैफिक है, ऑरेंज मतलब हैवी ट्रैफिक है, एंड ओपन है, ग्रीन है मतलब यू कैन गो, खाली है रोड. तो ये ट्रैफिक का है. कंजेशन ऑन अ पर्टिकुलर रूट, मीन्स कौन से रूट पे कंजेशन है, कहां पे ट्रैफिक ज्यादा है, ये भी आपको मालूम पड़ जाता है, क्योंकि बिग डेटा का यूज करके वो चीज पता की जाती है. इंफॉर्मेशन इफ द रूट इज क्लोज्ड, समटाइम्स इट हैपेंस कि रूट क्लोज है क्या, ये भी पता चलता है, और इफ इट इज वन वे रूट, अंडरस्टैंडिंग एक्सीडेंट प्रोन एरियाज, एक्सीडेंट प्रोन एरियाज जिसे हम कहते हैं जहां पे एक्सीडेंट्स होने के चांसेस ज्यादा है, ऐसा लिखा हो रहता है बोर्ड मराठी में, अपघात प्रवण क्षेत्र, मतलब यहां पे एक्सीडेंट ज्यादा होते हैं, मतलब कहीं पे रोड का टिल्ट रहता है या रोड का टर्न ज्यादा होता है या कहीं पे ब्लाइंड कर्व रहता है, ब्लाइंड टर्न रहता है, तो ऐसी सिचुएशंस में एक्सीडेंट ज्यादा होते हैं, तो ये हमको हेल्प करता है समझने में, एटसेट्रा. यू कैन प्लान योर ओन रूट अकॉर्डिंग टू द ट्रेवल टाइम एंड द ट्रांसपोर्टेशन ऑफ गुड्स. सो यू कैन प्लान योर ट्रेवल according to travel time, means if you go by this way you will take this time. Sometimes you see that ekad jagah se jana hai, 100 kilometer ka rasta hota hai, wo batata hai ki yahan se jane ke liye aapko 1.5 ghanta lagega, lekin usi jagah pe dusra route leke jate aap, wo hota hai 80 kilometer, to comparatively kam time lagna chahiye, lekin aapko bolta hai Google map ki 80 kilometer 2 ghante lagenge. 100 किलोमीटर को 1.5 घंटा लगेगा, 80 किलोमीटर को 2 घंटे लगेंगे. क्यों? वहां पे रोड खराब है, अंडर कंस्ट्रक्शन है, किसी ने इनसाइट दिया हुआ है ना,
कि यहां पे एक घंटे में सिर्फ आप 80-40 किलोमीटर से जा सकते हैं, वेरी स्लो रोड, ट्रैफिक हो सकता है, सिग्नल्स हो सकते हैं, लाइक दिस। तो ये डेटा काम में आता है, तो आप उसके हिसाब से आप सेलेक्ट कर सकते हैं, ओके। एंड ट्रांसपोर्टेशन ऑफ गुड्स, गुड्स ट्रांसपोर्टेशन करना, अलग अलग चीजें ट्रांसपोर्ट करने में काम में आता है। इफ यू हैव ऑर्डर्ड समथिंग ऑनलाइन, नॉर्मली जो हम करते हैं, कपड़े ऑनलाइन ऑर्डर करते हैं, मोबाइल ऑनलाइन ऑर्डर करते हैं, कुछ कुछ चीजें तो अब सिर्फ ऑनलाइन ही मिलती है। यू कैन ट्रैक द लोकेशन ऑफ योर गुड्स इन ट्रांजिट, मीन्स यू ऑर्डर्ड अ शर्ट, तो अब देख सकते हैं कि आपका शर्ट आया कहां तक, पहुंचा कहां तक, ये भी आप सर्च कर सकते हैं। यू कैन ऑल्सो ट्रैक द कंडीशन ऑफ द गुड्स, आप उस गुड्स का कंडीशन, कौन से कंडीशन में, ये भी ट्रैक कर सकते हैं। दिस हैज इमेंसली हेल्प्ड द लॉजिस्टिक्स कंपनीज टू रिड्यूस रिस्क इन ट्रांसपोर्ट, इंप्रूव स्पीड एंड रिलायबिलिटी इन डिलीवरी। So this is the benefit that they have got. क्या क्या benefit हुआ? This has immensely helped. Immensely मतलब in large number, hugely helped the logistics companies. What is the meaning of logistics? Logistics मतलब which is used for transportation. Transportation का जो काम करती है. There are so many companies, उनके trucks होते हैं, transportation ही उनका business होता है, तो उनको काम में आता है। किस तरह से काम में आता है? टू रिड्यूस रिस्क इन ट्रांसपोर्ट, मतलब यहां से रास्ता खराब है, यहां से गाड़ी जा सकती है क्या, यहां से ट्रांसपोर्ट करना रिस्की है क्या, ओके। इंप्रूव स्पीड, सो अब एक जगह पे जाने के लिए दो रास्ते हैं, एक 100 किलोमीटर, एक 80 किलोमीटर, है ना। तो अगर फास्ट जाना है तो फिर कोई भी सोचेगा चलो 80 वाला लेके जाते, बट 100 वाला फास्टर यह बताता है, तो बोलते कि नहीं यहां से जाएंगे, ऊपर से आप फास्ट भी जाएंगे, ऊपर से गाड़ी भी खराब नहीं होंगी, ये इंफॉर्मेशन काम में आता है। एंड रिलायबिलिटी इन डिलीवरी, सो इफ यू प्रॉमिस समबडी कि मैं 2 दिन में डिलीवर करूंगा कोई चीज, तो आप डिलीवर कर सकते हैं। तो ट्रांसपोर्टेशन एंड लॉजिस्टिक कंपनीज हैव टेकन अ ग्रेट एडवांटेज ऑफ दिस। द सेकेंड पॉइंट ऑफ द यूज ऑफ बिग डेटा इज अंडरस्टैंडिंग द वेदर पैटर्न्स। वेदर पैटर्न समझने में भी ये काम में आता है बिग डेटा। हाउ? देर आर वेदर सेंसर्स एंड सैटेलाइट्स सेट अप ऑल अराउंड द ग्लोब, सो यू नो दिस थिंग, देर आर वेदर सेंसर्स, वेदर में क्या क्या चेंज होने वाला है इसकी जानकारी सब जगह पे लगी हुई है। एंड सैटेलाइट्स सेट अप ऑल अराउंड द ग्लोब, हर जगह पे लगे हुए हैं ये सैटेलाइट्स, जो देखते वेदर की तरफ ध्यान रखते हैं। Huge amount of data is continuously being received from them. So, उनसे हमेशा data मिलता रहता है, information मिलती रहती है। They help us to understand the weather and help in weather forecasting. So, they help us to understand weather. Weather कैसा है, बारिश होने वाली कि नहीं होने वाली, ये इससे मालूम पड़ता है। And understand and help in weather forecasting. Forecast मतलब to tell before. Forecast to tell before something happens. Weather patterns give us warnings. Weather pattern बताते हैं कि ऐसा ऐसा अगर कुछ होता है आसमान में तो इस पिछली बार ऐसे ऐसे हुआ था, मतलब last time जब इधर तूफान आया था तो यहां पर बारिश हुई थी, तो वो pattern बन गया वैसा, तो वो हमको बताता है। Give us warning of the impending, impending मतलब something that is about to happen, impending natural calamities, natural calamity मतलब जो नैसर्गिक आपदा होती है, प्राकृतिक आपदा होती है, वो जो होने वाली है, like floods मतलब हमें बाढ़ आ सकती है, बारिश ज्यादा आएगी तो बाढ़ आएगी, earthquake का भी prediction कुछ हद तक किया जा सकता है, सुनामी etc. ये भी चीजें बताई जा सकती, बारिश के बारे में बताया जा सकता है, अभी टेम्परेचर बढ़ने वाला है, अब टेम्परेचर कम होने वाला है, ऑल दिस इंफॉर्मेशन कैन बी गिवन। नेसेसरी प्रिपरेशंस टू कॉम्बैट देम, सो वंस यू नो कि ऐसा होने वाला है तो वी कैन डू नेसेसरी प्रिपरेशन, हम तैयारी कर सकते हैं कि बाबा अब बारिश आने वाली है, बाढ़ आने वाली है, तो चलो हम जगह खाली कर लेते हैं,
या किसी जगह पे आप जाने वाले हैं और बोला है कि यहाँ पे बहुत घनघोर बारिश होने वाली है, तो बोलते ठीक है फिर जाना पोस्टपोन कर देते हैं हम. सच काइंड ऑफ प्रिकॉशंस कैन बी टेकन इन वेल इन एडवांस. वी कैन स्टडी ग्लोबल वार्मिंग, तो ग्लोबल वार्मिंग को भी हम स्टडी कर सकते हैं. ग्लोबल वार्मिंग मतलब जो टेम्परेचर बढ़ रहा है उसको. प्रेडिक्ट अवेलेबिलिटी ऑफ नेचुरल रिसोर्सेज लाइक वाटर, मीन्स वी कैन ऑल्सो प्रेडिक्ट अवेलेबिलिटी ऑफ नेचुरल रिसोर्सेस, मतलब यहाँ पे पानी है क्या, यहाँ पे कितना पानी अवेलेबल है, कब तक चलेगा, ये सब चीज़ें पता की जा सकती है. सो सच थिंग्स आर वेरी वेरी यूजफुल. एंड वेदर फोरकास्टिंग में भी बहुत सारे काम ये आते हैं. यहाँ पे रुकते हैं आज, अगले लेक्चर में हम बढ़ेंगे आगे. मिलते हैं जल्दी. See you soon. Jai Hind.